Hi guys, welcome to Crazy Clowns. This is a new channel we have created, and what we are gonna do here, you will see in the entire series, we will share our experiences as in our work experiences, because we too come from IT industry background, and overall we share. Keep on looking at me also. Hi, I'm talking to you. And we share over 25 years of experience, yeah, together. So you will get to hear a lot of emotional things, lot of funny, lot of challenging situations. So all such things you will get to hear. And we have started in English language because that's how the trend is. But we really want this to be kind of a mixed Hindi English, because we are from our mother tongue is Hindi. So and we think that we do connect better with people when we talk in mother tongue. So you will get to hear mix of language, but it would be great if you get a feedback saying that no, we really want this to be in English or Hindi or mix. It's fine, we are gonna start mix. So this is clown 1 and this is clown 2. You can just identify us like that, and we are gonna talk like that. We are not gonna wait guys, don't stop. Wait guys, hey, wait. I actually mic dropped, sorry. So that's how we call it ourselves as a clown. Yeah, that's what we justify that we are clowns. I'm not able to adjust it. Yeah, it's fine. Yeah, it's fine. So sorry, guys. Hey, no editing. So this channel is gonna be like with the least editing. You will not get to see all normal video, good video. You'll get to see this side, this sort of stuff also. You know, this got dropped. Okay. So if you see, we'll start. You know, if you see, this is we are using on tripod. Huh? We don't have a proper mic. So and we have kept it on books. So we have started new channel, and we are hoping that we will. And you got to read that. So you see, we have started like this, so, and we expect that आप हम लोगों को subscribe करोगे, हमारा काम पसंद करोगे, तो हम थोड़ा सा कुछ कमाएंगे तो एक अच्छा सा mic ले लेंगे, है ना? Okay. तो आज हम start करते हैं. देखिए हम लोग नए हैं, so don't expect हम बहुत अच्छा content देंगे, but हम try करेंगे, ठीक है? Yes, definitely, and we will also try to bring raw content to you guys, you know, so that you don't feel disconnected from us. I mean, you also can relate in your day-to-day life, I mean, right? Yeah, okay. So, आज का टॉपिक हमने चूज किया है. आज का टॉपिक जो रहेगा वो हम बात करेंगे, और हम बात करेंगे क्रेजी क्लाउन 1 से. इनके एक्सपीरियंस पूछेंगे, इन्होंने अपना स्टार्ट कैसे किया आईटी इंडस्ट्री में, और आप ये भी बता सकते हो किस कंपनी से स्टार्ट किया, आपका एक्सपीरियंस कैसे रहा मैंने आपने स्टार्ट किया, है ना? डोंट शाई टू शेयर एनीथिंग जस्ट बिकॉज इट इज़ फनी. ओके, हमको एकदम रियल एक्सपीरियंस शेयर करना है, सो दैट लोगों को पता चले जब वो ज्वाइन करते हैं, कहाँ ज्वाइन करते हैं, कैसा एक्सपीरियंस रहता है, एट वो एक पर्टिकुलर लेवल पर कैसा रहता है एक्सपीरियंस, हम सब कुछ शेयर करेंगे. डेफिनेटली, यस. ओके, तो पहला सवाल मेरा, आपने जब करियर स्टार्ट किया, कौन से ईयर में आपने करियर स्टार्ट किया? सो हमने अपना करियर 2018 में शुरू किया था. 2017 हम पास आउट हैं बीटेक से. अच्छा. और हमें नौकरी तो हमारी तुरंत मिल गई थी, जैसे ही फर्स्ट कंपनी आई थी प्लेसमेंट के लिए. अच्छा. हमें नौकरी तो तुरंत मिल गई थी, लेकिन हुआ ये कि हमारी ज्वाइनिंग बहुत डिले हो गई, तो हम करीब 6-7 महीने तो गवर्नमेंट की प्रिपरेशन कर रहे थे एग्जाम्स की. फिर हमने ज्वाइन किया 2018 में, जब हमारी ज्वाइनिंग आई तो हमने सारे होप छोड़ दी थी ज्वाइनिंग की, कि अब तो कुछ नहीं आ रहा. लेकिन फिर जब 2018 में आई तो एक सारी गवर्नमेंट तैयारी छोड़ के एक तरफ हम भागे अपने जॉब की तरफ. अच्छा, तो आपका जो पहला जॉब था, आपको एक ही जॉब लगा था इसका मतलब? यस, क्योंकि हमारे कॉलेज में एक ये रिस्ट्रिक्शन थी कि अगर आपका एक कंपनी में प्लेसमेंट हो जाता तो आप दूसरे में नहीं बैठेंगे. ऐसा रिस्ट्रिक्शन थी या फिर आपसे दूसरी कंपनी निकली नहीं? ऐसे ही रिस्ट्रिक्शंस थे, जब तक हायर पैकेज पर दूसरी कंपनी ना आपको ले. अगर मतलब हायर पैकेज पर दूसरी कंपनी लिया नहीं आपको? नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ. मतलब हमें भी अपनी काबिलियत पर इतना भरोसा नहीं था तब. अच्छा, तो हम एक में ही बैठ के खुश हो गए कि हमारा चलो कुछ. मतलब तब नहीं था, याद भी नहीं है? याद है, काइंड ऑफ याद है. नहीं,
तब नहीं था या अब भी नहीं है? अब काफ़ी है, अच्छा काफ़ी है। लाइटें हमारी बंद हो गई, स्क्रीन ही एक गाइस, वी आर मिनट। रीडिंग यू, हमारा ये ओके, चैनल ही बंद हो गया। तो अच्छा, तो फिर आपने जब आप बीटेक किससे करा है आपने, कौन सी ब्रांच? मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इलेक्ट्रॉनिक्स लिया। कम्युनिकेशन। ओके, तो आपने अपने इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में जॉब नहीं ढूंढा, कोर जिसको बोलते हैं कोर सर्विसेज में जॉब, वो आपने नहीं ढूंढा? वो बहुत दिल की ख्वाहिश बहुत थी उसमें काम करने की, बहुत सुना था लोगों से, इसलिए हमने सीसीए में कोर्स भी कर लिया कि हम नेटवर्किंग में जाएंगे। अच्छा, सीसीए ने तो हमने भी करा है, हम तो कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से। और बोलिए। सीसीए ने तो मतलब एक पब्लिक कोर्स है जो अवेलेबल है, मतलब कोई भी हाँ कर सकता है। ऑफ कोर्स, हम नहीं बोलना आपको प्राइवेट था। यस, हाँ तो आप तो मेरी अभी से मार रहे हैं, मतलब मैं अच्छा तो दो कोर्सेज अवेलेबल थे हमारे पास, एक था सीसीए ने और एक था वीएलएसआई डिज़ाइन। तो वीएलएसआई डिज़ाइन देख के हमें थोड़ा डरावना सा लगता था, तो हमने कहा सीसीए ने थोड़ा ठीक लग रहा है, नेटवर्किंग है इसमें, आईपी एड्रेस के साथ खेल के इधर उधर कर लेंगे, नेटवर्क बना लेंगे। तो हमने सीसीए ने कर लिया, कर और लिया। सीसीए ने में हमारे नंबर भी बहुत अच्छे आ गए, हमने अच्छा पास कर लिया 86% से, 86% हमारा आया। अच्छा हमारे सर ने बहुत तारीफ़ करी कि यू आर गोइंग टू डू समथिंग बिगर इन नेटवर्किंग, कंपनीज आएंगी आपको, हम उसमें प्लेस कराएंगे, जो आपकी कोर कंपनीज आएंगी। फिर कंपनीज आई, सबसे पहली कंपनी आई टेक महिंद्रा, उसमें हमने फैबरनेकी सीरीज रेट रखी थी, तो फैक्टोरियल फैबरनेकी, वो दो हमने प्रोग्राम लिख दिए तुरंत 5 मिनट के अंदर। फिर उन्होंने हमसे पूछा कि रिकर्सन से कैसे करते हैं फैक्टोरियल, तो हमने कहा वो तो हमें नहीं आता, हमने कर दिया। उसके बाद हमें भरोसा नहीं था कि ये निकलेगा इंटरव्यू, क्योंकि हमें रिकर्सन से नहीं कर पाए, इतना सिंपल सवाल। बाद में हमने आके सीएस वालों से पूछा, उन्होंने कहा कि ये तो बहुत ईजी है, उसी फंक्शन को दोबारा कॉल कर दो। हमने कभी सुना नहीं था, हम ईसी वाले, हम अपनी वीएलएसआई डिज़ाइन में लगे हुए हैं कि हम इलेक्ट्रॉनिक्स में जाएंगे, हमने कभी ध्यान नहीं दिया प्रोग्रामिंग की तरफ। फिर हमारा फैकली इंटरव्यू निकल गया, और हमारा इंटरव्यू रात में 12 बजे हुआ, अच्छा और उधर भी बारह देखते रहे थोड़ा दर्शकों से हाँ इंटरेक्शन। हाँ तो फिर 12 बजे हमारा इंटरव्यू हुआ रात हाँ में, हाँ और वो रात हमें लगता है सबसे खुशहाल रात थी हमारी पूरे बीटेक की, कि अच्छा आज जिसके लिए हम इस कॉलेज में आए थे प्लेसमेंट के लिए वो हो गया। हाँ अच्छा यस ओके। तो ये जो जब टेक महिंद्रा जॉब मिला, जब आपने ज्वाइन किया टेक महिंद्रा, आई होप सबको पता होगा टेक महिंद्रा कंपनी इंडियन कंपनी है, इंडियन आईटी एमएनसी जिसका है। जिसका पहले सत्यम नाम हुआ करता था, आप हाँ लोगों को पहले पता होगा। सत्यम, हाँ नहीं सत्य, हाँ सत्यम कंप्यूटर्स था, वो मर्ज हो गया बाद में, वो इसका मैटर नहीं है, बट देन हाँ टेक महिंद्रा सबने सुना होगा। सो हाँ, तो फिर आपका जब टेक महिंद्रा में सिलेक्शन हो गया, आपको वो 2018 में क्या पैकेज ऑफर हुआ? हमें 2017 में जब कंपनी आई थी तभी 3.25 लाख का पैकेज दिया गया था, अच्छा और हमने उसको तुरंत 12 से डिवाइड कर दिया था कि हमारा इतना। नहीं, आपके एक सेगमेंट में आएंगे बाद में, पहले यस जो 3.25 है यस, उसमें वेरिएबल था कि नहीं? नहीं इसमें कोई वेरिएबल नहीं था, अच्छा, ये पूरा फिक्स तो था। जो मैंने क्वेश्चन पूछा है वेरिएबल, ये शायद नए लोगों को नहीं पता होगा, फ्रेशर्स को, बट मे बी वेरिएबल उसमें कंपोनेंट था जो कंपनी रखती, कई बार बोलती है कि ये आपके मंथली सैलरी में नहीं आएगा, बट साल के एंड में जैसे आप काम करोगे, परफॉर्मेंस आपका वो नोट करेंगे और आपको बताएंगे आपका परफॉर्मेंस ऐसा रहा, तो उसके हिसाब से आपको बस उतना मिल जाएगा वेरिएबल, नहीं तो कट भी जाता है। जिनके परफॉर्मेंस सबसे डाउन होती है उनको मिलता ही नहीं है पार्ट वो, तो वो जो जो पार्ट होता है वेरिएबल, जैसे 100 रुपये है, 100 रुपये 2500 रुपये वेरिएबल है, तो 100 75 आपको मंथली करके मिल जाएगा, और 25 रोक लिया जाएगा ईयर एंड के लिए, और वहाँ पर अगर आपको हुआ परफॉर्मेंस अच्छा तो आपको मिल जाएगा, ऐसा होता है वेरिएबल। तो अब आप ये बताइए कि जब आपको 3.25 का पैकेज मिला, आपने ज्वाइन किया 1 साल बाद, है ना, तो आपको पैसा कम लगा वो? सही बताऊँ तो 3.25 का पैकेज दिया गया था, तो जो हमने एक्सपेक्टेशन सेट करी थी अपनी कि हमें मंथली इतना मिलेगा, जब हमें 6 महीने की तो ट्रेनिंग होती है टेक महिंद्रा में, तो हमारे 6 महीने में हमारी सैलरी हुई थी 18,000 रुपये। तो हमें घर से बहुत सारे फ़ोन आते थे डेली कि 18,000 कमा के क्या मिलेगा, गवर्नमेंट जॉब जो कर तैयारी कर रहे थे इधर लगे हुए थे उधर ही वापस आ जाओ, क्योंकि अच्छा इतना तो लेबर भी कमा रहा है एक दिन का। लेकिन मेरे दिमाग में हमेशा कहीं ना कहीं ये था कि हम यहाँ से स्टार्ट किया है, यहाँ रुकना नहीं है, ये मेरा एंड नहीं है, यहाँ पे कंफर्टेबल नहीं होना इस पैकेज अच्छा पे। अच्छा तो फिर से गिर गया क्या? नहीं तो लेबर, अच्छा वो तो वो पढ़ा लिखा नहीं होता ना वो लेबर, तो ये वाला लेबर है, पढ़ा लिखा सही बात है, बात तो अलग नहीं है। खैर तो जब आपने यहाँ पे शुरू करा, अब आते हैं आपके ज्वाइन करने के बाद के एक्सपीरियंस, तो आपने क्या देखा? आप उसके पहले से सोच के आए होगे, आपको पता था कि आप क्या करोगे आईटी कंपनी में? नहीं, हमें थोड़ा आइडिया था कॉलेज प्लेसमेंट हेड से, इन लोगों से सुना था कि वहाँ पे जाने के बाद में सॉफ्टवेयर डिज़ाइनिंग होती है, आप डेवलपर बनते हो या आप टेस्टर बनोगे, तो
या आप कुछ और काम करोगे, आप डॉक्यूमेंटेशन का काम पकड़ोगे एज अ फ्रेशर, तो ये चीज़ें हमें पता थी, कुछ सीएस डिपार्टमेंट से भी हमने इन्फॉर्मेशन गैदर करी थी, क्यूरियस थे थोड़ा जानने के लिए कि कैसे कैसे होता है। बैंगलोर एक आईटी हब है। अच्छा, तो हम ये सब चीज़ें थोड़ा बहुत तो रिसर्च करके आए थे, लेकिन पूरा आइडिया नहीं था कि क्या होता है। अच्छा। फिर हमने ट्रेनिंग करी, ट्रेनिंग में हमें सॉफ्टवेयर फंडामेंटल्स पढ़ाए गए कुछ, अच्छा। जो फंडामेंटल्स मतलब जस्ट बेसिक्स होते हैं काफ़ी, हाँ। उनसे ज़्यादा कुछ हमें लगता नहीं कि वो ज़्यादा प्रोजेक्ट में काम आते हैं या फिर ऐसा कुछ आपको इम्प्लीमेंटेशन। अभी भी याद है सॉफ्टवेयर फंडामेंटल्स? कुछ हद तक याद है, कुछ कुछ पॉइंट्स, मैं केवल आपको हेडिंग्स के नाम बता सकता हूँ, अच्छा, बाकी तो मोस्टली आई फॉरगॉट। ओके, तो जब आपने यहाँ पे ट्रेनिंग शुरू करी है ना, तो आपको पूछा गया कि आपको किस चीज़ पे ट्रेनिंग करनी है, आपको ऐसे ही डाल दिया? नहीं, तो इस केस में क्या हुआ था कि जो टेक महिंद्रा का जो ट्रेनिंग सिस्टम है वो आपके कॉलेज से ही शुरू हो जाता है, तो जैसे ही आपका प्लेसमेंट हो जाता है आपको एक मटेरियल प्रोवाइड कर दिया जाता है एक वेबसाइट पे, एक उनका वो है होस्टेड प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे आप जाइए, अपना लॉगिन बनाइए, आईडी पासवर्ड, उस पे आप अपना कोर्सेस रहेंगे उनको कंप्लीट करते रहिए। अच्छा, तो उसको बोलते हैं लर्न फ्रॉम होम प्रोग्राम, अच्छा, जो टेक महिंद्रा का प्रोग्राम है लर्न फ्रॉम होम, ये लर्न फ्रॉम कॉलेज। ओके, सो LFH एंड LFC प्रोग्राम होते हैं आपके टेक महिंद्रा में। ओके, तो वहाँ से हमें कुछ मटेरियल मिला, हमने वो पढ़ना शुरू किया, वहाँ पे हमने देखा कि कुछ प्रोग्रामिंग फंडामेंटल्स है, SGLC है, लाइफ साइकिल है, जावा की कुछ ट्रेनिंग्स हैं, अच्छा, वहाँ से हमने थोड़ा आइडिया लगाना शुरू किया कि अच्छा इन चीज़ों पर काम होगा आगे जाके, हम अच्छा, जावा डेवलपर बनेंगे मतलब, क्योंकि हमें जावा सिखाया जा रहा है। अच्छा, फिर जब हम यहाँ टेक महिंद्रा में आए तो यहाँ पर हमें पता चला कि वो ट्रेनिंग ऑफ क्लासरूम में भी होगी। अच्छा, तो क्लासरूम में ट्रेनिंग ऐसी थी कि जब हम पहले दिन गए तो हमें कतई कॉलेज में भी इतना कोई नहीं पूछता है, स्कूल वाली फीलिंग आ गई, हमें बैठाला गया लैब में ले जाके और हमारे बाल नाखून ये सब चेक किए जा रहे हैं कि आपके बाल क्यों नहीं कटे, आपके What नाखून the क्यों hell? हैं, यस, ओके, फिर आपकी दाढ़ी इतनी बड़ी क्यों है, आप जो है आपके शूज़ सही से क्यों नहीं पहन के आ रहे हो, फॉर्मल्स में क्यों नहीं आ रहे हो। तो हमें लगा यार ये कहाँ आ गए, और बट देन वो रिक्वायर्ड है ना, एक IT कंपनी जहाँ पे जो कि सर्विस बेस्ड है, बाय द वे टेक महिंद्रा सर्विस बेस्ड कंपनी, तो सर्विस बेस्ड कंपनीज में डिफरेंट डिफरेंट जोग्राफी के कस्टमर्स आते हैं, क्लाइंट्स आते हैं, सो दे एक्सपेक्ट पीपल वर्किंग देयर टू बी इन अ गुड अटायर, क्लीन, यू नो, हैविंग दोज यू नो मैनर्स, दैट यू नो नेल्स आर प्रॉपरली यू नो कट, ऑल्दो दे विल नॉट टेल बट दे डू एक्सपेक्ट, राइट? सो विच इज काइंड ऑफ इज अ गुड, राइट? हाँ, या उनको शुरू में तुमको नहीं लगा, यस, बट देन है वो चीज़ अच्छी, बट वो थोड़ा डिफरेंट लगा क्योंकि वो सब चीज़ें स्कूल में चेक होती थी, कॉलेज में वो सब से हम परे थे, तो हमें राइट, लगा कि यार यहाँ आके ये सब क्या हो रहा है। और हमारी हैबिट थी हमेशा किसी को बुलाने की सर भर करके, जैसे हम लोग कॉलेज में बात करते हैं सर आ गए सर आ गए, तो हमेशा हम बोलते थे अच्छा मैम आ गई क्लास में, सर आ गए, हालांकि वो आते थे बैठ जाते थे, पढ़ाते कुछ नहीं थे, स्लाइड चला देते थे प्रेजेंट पावर पॉइंट प्रोजेक्टर पर ओपन कर देते थे, हम लोग बैठ कर उनको बस निहारते रहते थे। उसके बाद वो हमारे एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराते थे बीच बीच में, उन एग्ज़ाम्स में लकीली हम पास होते गए, कोडिंग एग्ज़ाम हुआ जावा का, जावा के कुछ फंडामेंटल प्रो यू नो MCQs हुए, वो सब हमने क्लियर किए। अच्छा, उसके बाद आपका ट्रेनिंग खत्म? यस, फिर आपको क्या बोला गया? फिर ट्रेनिंग के बाद हमें ये नहीं पता था कि हम किस प्रोजेक्ट में जाके काम करने वाले हैं, तो लकीली पता नहीं कहाँ से एक लिस्ट आई, उस लिस्ट में एक बंदा आया भाई, ये थोड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि एक बंदा आता है काफ़ी सीनियर पोजीशन का और वो बोलता है किस किस को इस प्रोजेक्ट में जाना है, हाथ खड़ा करो, थोड़ा उसने प्रोजेक्ट का इंट्रोडक्शन दिया, उसके बाद बोलते ही बोलता है किस किस को जाना है इसमें, हाथ खड़ा करो। और प्रोजेक्ट ऐसा था वो भाई कि मतलब आप जस्ट CEO से एक लेवल नीचे काम करोगे, मतलब आप उन लोगों से बातचीत करोगे जो CEO के एक लेवल नीचे हैं, और आप जो है इससे डील करोगे उससे डील करोगे, यू विल बी काइंड ऑफ अ मैनेजमेंट फॉर द एंटायर यू नो पोर्टफोलियो ऑफ लीडरशिप। तो लोगों को कुछ लोगों को बड़ा इंटरेस्टिंग लगा, तो दो लोगों ने हाथ खड़े कर दिए कि सर मैं जाऊँगा इसमें। बाद में हमें पता चला भाई जब वो 6 महीने के बाद में उनसे तो एक्सेल शीट भरवाई जा रही रात रात तक, US क्लाइंट हैंडल कर रहे हैं वो, उनकी कोई टाइमिंग नहीं है अपनी, वो दूसरों के लिए काम कर रहे हैं। बाद में हमने हाथ जोड़े कि भैया हम तो उससे बच गए, मतलब हमने हाथ नहीं खड़ा किया क्योंकि हमें कुछ खुशी लगा उसमें कि हम एज अ फ्रेशर CEO के नीचे काम करेंगे, ये तो हमें पहले ही डाउट लग रहा था। सही बात है, गोलमाल है, सब गोलमाल है, सब गोलमाल था। उसके बाद पता नहीं कहाँ से एक लिस्ट आई, उसमें पता चला कि भाई एक प्रोजेक्ट है, नाम है एक प्रोजेक्ट का, वो प्रोजेक्ट ऐसा है, नाम मैं यहाँ पे आपको डिस्क्लोज नहीं कर सकता भाई, दे कॉन्फिडेंशियल है वो इन्फॉर्मेशन। तो एक प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट है, उसके अंदर ना वो एक प्रोजेक्ट एक अलग ही एक यूनिक प्रोजेक्ट है वो टेक महिंद्रा में प्रोजेक्ट है, यस, वो अब्रॉड का प्रोजेक्ट था
और उसमें हमें ऐसी एक्सपेक्टेशंस हमसे सेट कराई गई कि आपको इस प्रोजेक्ट में आते ही आपको परफॉर्मेंट होना है, मतलब पहले दिन से ही आपको परफॉर्मेंस देनी है इसमें, आपको बहुत एफर्ट डालना है इसमें, हम आपकी ट्रेनिंग भी कराएंगे। बहुत टेक्निकल प्रोजेक्ट था, बहुत टेक्निकल प्रोजेक्ट था, उसमें क्लाउड की एक्सपर्टीज चाहिए आपको, उसमें आपको .NET कोर चाहिए, यू नो लेटेस्ट फ्रेमवर्क चाहिए, और हर चीज़ उसमें ऑटोमेशन होनी चाहिए। मतलब वहाँ पे एक फंडा था, ऐसा बताया गया था कि अगर कोई भी चीज़ 3 बार से ज़्यादा मैनुअल हो रही तो उसको ऑटोमेट करना है। तो दीज काइंड ऑफ गाइडलाइंस वर देयर, तो हमें काफ़ी डराया धमकाया गया उस चीज़ को लेकर कि ना। और ये नहीं पता मुझे, ये कोइंसिडेंस था कि मेरा नाम उस प्रोजेक्ट में आ गया, कि आपकी लिस्ट ना जो लिस्ट बन के आई टेक महिंद्रा से कि मैं उस प्रोजेक्ट में इंटरव्यू देने जा रहा हूँ। उनको तब नहीं पता था ना क्लाउन है आप। यस, तब नहीं पता था उनको। उसके बाद में हमें उस प्रोजेक्ट में लिया गया और वहाँ पर हमारी ट्रेनिंग फिर से स्टार्ट हुई। फिर से ट्रेनिंग? हाँ। अब बाकी लोगों को हम सुन रहे थे कि भाई उनकी ट्रेनिंग खत्म हो गई, वो मजे कर रहे हैं, वो बेंच पे चले गए, वो दिन भर बैनियन ट्री के नीचे बैठे हुए हैं। तो भाई जब टेक महिंद्रा में एक बैनियन ट्री है बहुत बड़ा सा, उसके नीचे सर्कुलर बेंचेस पड़ी होती है। टेक महिंद्रा किस लोकेशन की बात कर रहे हैं? बैंगलोर। टेक महिंद्रा बैंगलोर की बात कर रहा हूँ। तो वहाँ पे एक बैनियन ट्री है, उसके नीचे बेंचेस पड़ी हुई बहुत सारी, वहाँ पे आपको जो भी बंदा प्रोजेक्ट में नहीं है वो बैठा हुआ दिख जाएगा आपको। तो हमें देख के बहुत वो लगता था कि यार हमारी ट्रेनिंग खत्म ही, नाम नहीं ले रही खत्म होने का, बाकी लोगों की ट्रेनिंग खत्म हो गई, मस्ती कर रहे हैं, कोई कैफेटेरिया में पूल खेल रहा, कोई कुछ कर रहा, कोई नहीं तो खून दे रहा है या कि ब्लड सैंपल दे रहा है। तो कुछ ना कुछ लोग एक्स्ट्रा करिकुलर में लगे हुए थे। उसके बाद हमारी फिर से ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई क्लाउड पे। और आप जब ज्वाइन नहीं किए थे उस प्रोजेक्ट में, उससे पहले कुछ लोग आए, उन्होंने हमें ट्रेनिंग देना शुरू किया, जो उस प्रोजेक्ट में पहले से ऑनबोर्डेड थे। अच्छा अच्छा। तो वो काफ़ी सीनियर्स थे, उन्होंने हमें कुछ कुछ टास्क दिए करने के लिए। तो फिर हमें भी वो इंटरेस्टिंग लगा, क्लाउड एजर क्लाउड से हमने स्टार्ट किया, माइक्रोसॉफ्ट एजर का क्लाउड। उसकी हमारी ट्रेनिंग स्टार्ट हुई और फिर हमें बोला गया कि आप अपनी प्रोग्रामिंग स्किल्स को इम्प्रूव करो। तो हमें कुछ प्रोग्राम्स दिए गए और बोला गया कि आप इन पर एक्सपर्टीज बनाओ, हम इनका टेस्ट लेंगे आपको। फिर एक वहाँ पर एक सीनियर बंदे थे, उन्होंने हमें वो प्रोग्राम्स की लिस्ट दिया और उसमें कुछ कुछ हिंट्स भी दे दिए बीच में कि लिस्ट बनाना है इसमें, ऐसे इसको इम्प्लीमेंट करना है। तो हिंट्स भी थी, तो हमने उन हिंट्स को ग्रैब करते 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 किसी तरह प्रोग्राम लिखा। आउटपुट तो सबका नहीं आया, बट ऑलमोस्ट 90% तक हमने कर लिया प्रोग्राम। उसके बाद उन्होंने बोला कि तुम लोग का प्रोग्राम अभी तक नहीं बन चला। हमने कहा सर मुझे अभी 2 घंटे और चाहिए इसके लिए। तो बोले एक काम करो, मेरी कैब छूट जाएगी, मैं जाता हूँ, तुम लोग कल सबमिट कर देना। तो हम काफ़ी सिंसियर थे, या फिर बोलो कि मतलब हमें वो जिद थी कि कंप्लीट करके ही रहेंगे। तो फिर हम रात तक बैठे रहे, 7-8 बजे हम प्रोग्राम ख़त्म करके फिर घर गए उस दिन। फिर अगले दिन उन्होंने शीट मांगी, तो हमने बोला कि सर मैं चीटिंग नहीं करी, जितना हमें आता था आप देख लो उतना हमने किया है आपकी हिंट को पकड़ के। पहले एक लिस्ट बनाना, मतलब एक लिस्ट में एंट्री डालना ही हमारे लिए एक बहुत बड़ा वो हो गया था। मतलब हम उस रात ऐसे गए कि मतलब क्या ही कर दिया हमने, एक लिस्ट में हमने कुछ एंट्रीज क्रिएट कर दी और वो प्रिंट भी करवा दिया हमने कंसोल में। दैट वॉज लाइक अ बिग अचीवमेंट फॉर मी। यस, आई थिंक यू स्टिल डू दैट। आपका ये अच्छा, फिर उसके बाद आपका प्रोजेक्ट काम स्टार्ट हो गया। हाँ, प्रोजेक्ट में फिर हमें डाल दिया गया, उन्हें लगा कि वी आर गुड टू गो नाउ। ओके, हमें स्टार्ट सीट पर एकदम बैठा दिया गया, ड्राइवर सीट पर बैठा दिया गया। तो इस तरीके से आपकी एज अ फ्रेशर आप प्रोजेक्ट में स्टार्ट हो गए ना। स्टार्ट तो हो गए, प्रोजेक्ट की आगे की जर्नी डिफिकल्ट थी, मेरे को भी पता है। बहुत मेहनत की आपने, डिफिकल्ट नहीं थी बट मेहनत बहुत की, वो तो मेरे साथ की बात है, उसके लिए हम बात करेंगे बट नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, उसके लिए हम एक मे बी जो आप बोल रहे हैं उसके लिए हम एक डिफरेंट सेशन रखेंगे, उसमें ऐसे बताएंगे कि फ्रेशर्स को क्या करना चाहिए, किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए ताकि वो अपने करियर में जल्दी मूव करें, है ना। हाँ, नहीं नहीं वो आएंगे हम उस पर, लेकिन हम इसको थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हैं। हम बताना अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे बट एक ऐसे वे में जिसमें हम थोड़ा से हमारे जो फनी मोमेंट्स होंगे हम सबको लेके आएंगे। हम नो फिल्टर, नथिंग, कोई फिल्टर करके नहीं डालेंगे, जो भी आएगा जो हुआ था वही बात करेंगे, ठीक है ना। सो हमारा फंडा यही है कि हम इसको आपसे ज़्यादा कनेक्ट कर सकें, इसीलिए हमने आप देखा हमने शुरुआत इंग्लिश से करी थी बट पूरी बात हमने हिंदी में करी है। क्योंकि यार हिंदी में ना अपना पूरा एकदम मज़ा आ जाता है यार, मतलब हाँ जो शब्दों की कमी महसूस होने लगती है। बिल्कुल बिल्कुल, बस ज़्यादा ज्ञान नहीं यहाँ वीडियो एडिट करेंगे, अगले वीडियो में काम करेंगे आपको, हम अगले वीडियो में मिलेंगे, अगले वीडियो में हम बात करेंगे इनकी और एक्सपीरियंस की। और इसी तरीके से इन्होंने अभी तक अपने छोटे से करियर में 5-6 कंपनी बदल दी हैं,
तो आपके लिए वो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है कि 5-6 कंपनी ने कैसे चेंज करी है ना इनके 6 साल करियर में। हम फिर मेरे एक्सपीरियंस पे भी आएंगे जो करीब 16-17 साल का एक्सपीरियंस है, बहुत कुछ आपको पता चलेगा। ठीक है गाइस, स्टे कनेक्टेड। यस प्लीज स्टे कनेक्टेड एंड डू रिमेंबर दिस नेम, दिस इज द न्यू चैनल क्रेजी क्रेजी क्लाउन्स। सी यू सी यू नेक्स्ट टाइम, स्टे हैप्पी, बाय बाय गाइस।